हेलो दोस्तों, मैं चंका कुमार बोल रहा हूँ। ये मेरे पास F20 का एक मॉडल बनने के लिए आया है। 6000 मॉडल है, काफ़ी पुराना है, 5.1 में है, देख सकते हैं। और ये मैं बता दूँ कब का मॉडल है। ये 2011 का है मॉडल 5.1। इसका आगे से लुक दिखा देता हूँ एक बार। देखिए चालू है, मॉडल भी देख लीजिए। 6000 है, इसमें पेन ड्राइव वगैरह कुछ नहीं रहता है, ये नॉर्मली है, सिर्फ 5.1 है। अभी सेट मैंने ऑक्स मोड पे रखा है। आप एलईडी देख सकते हैं, ग्लो कर रहा है। वॉल्यूम मेरा 23 है और ये प्रोलॉजिक मोड में है। इसमें कस्टमर का कहना है कि मेरे ऑक्स मोड से कोई आवाज़ नहीं आ रहा है, तो मैं अगर देखिए गन का कोई आवाज़ नहीं है। मैं इसके अंदर ये चिमटा भी डाल रहा हूँ तो कोई गन का आवाज़ ग्रिड नहीं बन रहा है, जो किसी ग्रिड बनना चाहिए। तो मैं इसे एक बार खोलता हूँ, तो दिखाता हूँ मैं इसमें। मैंने इसे खोला है, ये देखिए आप, चूहा वगैरह अंदर लग रहा है घुसा है। ये तार वगैरह कटिंग है, कुछ ट्रांसफार्मर का भी तार कटिंग है। ये स्पीकर का वायर है, ये कटिंग है। और ये येलो वायर भी देखिए चूहा ने काट रखा है। ये इसका रेगुलेटर बोर्ड है और ये इसका अंदर का बोर्ड है, जिसे 2030 और 7294 बूफर के लिए आईसी लगा हुआ है। देखिए इसमें यहाँ पर ये 7294 का आईसी लगा हुआ है, जिसमें बूफर है, और बाकी 2030 लगा हुआ है। और एक 5 वोल्ट का रेगुलेटर लगा हुआ है, जो पैनल को सप्लाई देता है। मैं इसमें अब चेक कर लेता हूँ क्या इसमें प्रॉब्लम है, कहाँ से मुझे ये प्रॉब्लम मिला है। देखिए मैंने दोस्तों, ये कंडेंसर इसका फुला हुआ है। ये आप ये शर्ट वाला देख रहे हैं, देखिए कंडेंसर फुला हुआ है। ये तो ठीक है दूसरा वाला, लेकिन ये फुला हुआ है। मैंने इसे चेक किया है, यहाँ सप्लाई 24 वोल्ट नहीं बन रहा है, 20 वोल्ट है। यहाँ पर एसी आ रहा है, लेकिन एसी इधर से इधर नहीं आ रहा है, क्योंकि शॉर्ट है। इसे भी निकाल लेता हूँ। दोस्तों मैंने देखिए इस पर फ्यूज लगा दिया है, इसका फ्यूज भी उड़ा हुआ था। ये दोनों का सप्लाई का जो 24/0/24 सप्लाई जाता है, इसमें जो कंडेंसर शॉर्ट था। और ये मैंने 2 कंडेंसर नया लिया है, जिसका वैल्यू मैं आपको दिखा रहा हूँ। 6800 में 50 वोल्ट का ये 2 कंडेंसर है। आईसी मैंने चेंज कर दिया है, और ये कंडेंसर लगा लेता हूँ। उसका फिर मैं आपको दिखाता हूँ इसमें साउंड आया कि नहीं। मैंने कंडेंसर वगैरह लगाया दोस्तों, लाइन दे दिया है, आप देख सकते हैं। देखिए मैं लाइन दे दिया है। अभी मेरा ये ऑक्स मोड पे ही है, तो मैं आपको दिखा दूँ, ये भी ऑक्स मोड पे ही है। ये देखिए ऑक्स मोड पर है, वॉल्यूम 30 किया हुआ है, साउंड में प्रोलॉजिक मोड पर है। मैं आपको इसका ग्रिड, अभी इसका ग्रिड सुना रहा हूँ, आप ध्यान से। ये देखिए ऊपर की आवाज़ आ रही है, और ये स्पीकर से भी आवाज़ आ रहा है इसका। ये मैं ऑक्स मोड पे ही सोच रहा हूँ, मेरा सारे स्पीकर से बज रहा है। अब मैं इसमें ब्लूटूथ लगाऊंगा।
ये कंडेंसर मैंने लगा दिया था। मैं इसमें एक बार सप्लाई भी आपको दिखा देता हूँ। आप मीटर की तरफ देखिएगा, मैं वोल्टेज इसे नाप रहा हूँ। देखिए 28 वोल्ट प्लस और ये 28 वोल्ट माइनस। हाँ, इसका सप्लाई हो गया। और यहाँ पे जो फ्यूज लगा हुआ था, जो ये कंडेंसर, मेन कंडेंसर शॉर्ट होने से यहाँ का फ्यूज उड़ गया था और एक यहाँ का फ्यूज उड़ गया था। तो मैंने दोनों फ्यूज को लगाया और कंडेंसर बदला और आईसी को चेंज कर दिया हूँ। तो मेरा सप्लाई बिल्कुल ओके हो गया है। अब इसमें ब्लूटूथ लगाना है दोस्तों। तो मैं 5 वोल्ट सप्लाई करके और मैं ये वाला मॉडल जो है ब्लूटूथ का, जो आप देख सकते हैं, ये छोटा मॉडल, मैं इसे फिट कर देता हूँ। फिर ये ब्लूटूथ सेट हो जाएगा। मैंने इसमें ब्लूटूथ किट लगा दिया दोस्तों। यहाँ 5 वोल्ट का रेगुलेटर लगा हुआ था, तो ये 5 वोल्ट मैंने इसे सप्लाई दे दिया है। और इसके ऑक्स में मैंने ये लेफ्ट राइट तार जोड़ दिया है। और ये थोड़ा सा एंटीना रेंज के लिए मैंने बढ़ा दिया है, इससे थोड़ा सा रेंज बढ़ जाता है। ये ब्लूटूथ का एंटीना जो है, ये देखिए, और ये मैंने कनेक्शन कर दिया है। 5 वोल्ट यहाँ रेगुलेटर के लिए लगता है, तो सिस्टम आईसी को जाता है। आगे फ्रंट पर इसके सिस्टम आईसी लगा हुआ है ये अंदर से। तो ये मेरा ओके हो गया है, मैंने इसे बजा भी लिया है। ये अच्छे तरह से काम कर रहा है और मेरा सिटी बिल्कुल ओके है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा। इसमें वॉल माउंटिंग वाला ट्रांसफार्मर लगा हुआ है, जिसमें आप वोल्टेज भी देख सकते हैं, लिखा हुआ है 12 वोल्ट का है, 9 वोल्ट और 24 भी है इसमें सप्लाई। थैंक यू दोस्तों।